अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपको अपनी पुरानी ख़राब बैटरी यूपीएस की ख़राब बैटरी घर में रिपेयर करने का तरीका बताऊंगा। बहुत आसान है, आपने बस मुझे फॉलो करना है। सबसे पहले आपने इसको ये खोलना है, ठीक है, जो कि मैंने ये देखें लूज़ किए हुए हैं ऑलरेडी। सबसे पहले हमने इसको खोल के तो इसको वॉश करना है, इसका तेज़ाब गिराना है नीचे, ठीक है। ध्यान से, ये बड़ा ख़तरनाक है। ये इसकी स्मेल आपके नाक को आएगी, गले में आएगी, ठीक है। अब इसको आपने अच्छी तरह से वॉश करना है। ये इसको मैं वॉश करूंगा तो आपने देखना है कि कितना कचरा जो है वो बाहर निकलेगा। ये देखें जनाब, ये देखें ब्लैक कलर का आपको कचरा नज़र आ रहा है। ये देखें कितना कचरा जो है वो बाहर निकला है। ये देखें, ये इसको आपने तब तक वॉश करना है जब तक ये इसका सारा कचरा ख़त्म नहीं हो जाता। इसको आपने बड़ी अच्छी तरीके से हिलाना है। ये देखो, ये देखें, अब इसका कचरा देखें कितना निकलेगा इसके अंदर से। ये देखें, देखा, ये ब्लैक कलर का कचरा आपको नज़र आ रहा है ना। ये देखें, ये सारा इसके अंदर से निकलेगा। सर 2 से 3 मरतबा आपने इसे अच्छी तरह वॉश करना है और कोशिश करना है कि ये इसका पानी सफ़ेद आ जाए, कचरा जो है ना उसके से ख़त्म हो जाए, ठीक है। ये आपने इसमें से पानी निकालना है और मेन काम इसका अब स्टार्ट होने लगा है। जो मेन काम है ना वो अब स्टार्ट होगा। ये देखिए, आपने कोक की बोतल लेनी है, ठीक है। इसको खोलना, ये देखें, ठीक है। इसको डालना है इसके अंदर। ये कोक की बोतल से बहुत अच्छी तरह जो है ना ये वॉश हो जाएगी। ये इसके अंदर देखें जरा, ये देखें, ये देखें, ये आपको अंदर नज़र आ रहा है ना, इसका क्या हाल हो रहा है। ये बिल्कुल देखें, इसको आपने, इसको सारा आपने 10 से 15 मिनट छोड़ देना है बोतल डाल के, ठीक है। इसका गंद ऊपर आ रहा है, देखा है आपने, ठीक है। ये देखें, ये आधा घंटा रखने के बाद की वीडियो। ये देखें, ये कोक आप निकलती हुई आपको बाहर नजर आ रही है। ये एंड पे देखे कितना कचरा जो है ना सफाई से निकल रहा है। और ये देखें,
अब आपने ये देखें, इसके अंदर देखें कितनी वाइट हो गई है। इसको एक जरा सा पानी ये मार के देखें। दिखा दें। ये देखिए, ये अब आपने इसको एक मरतबा फिर पानी के साथ वॉश कर लेना। प्लेटें बिल्कुल चमक गई हैं, जैसे नई बैटरी कोई लो तो उसकी चमकी होती है। ये सारी प्लेटें देखें, आपको बिल्कुल चमकती हुई नजर आएंगी। अब ये बिल्कुल नहीं जनाब, अब इसके अंदर ये देखें तेजाब डालना है आपने, ठीक है। ये मैंने खोला है, ये देखें। आपने मास्क ज़रूर मुंह पे चढ़ा लेना है, ठीक है। ये आपने तेजाब डालना है और उसके बाद आपने चार्जिंग पे लगा देनी है। ये ध्यान रखना है, ये मास्क ज़रूर चढ़ा कर रखना फेस पे। ये हमने तेजाब डाल के इसके बाद चार्जिंग पे लगानी है, ठीक है। आपकी बैटरी चल जाएगी। हमारी वीडियो अच्छी लगे शेयर करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।